गाइस आज सुबह सुबह जय जानी और इनके साथ नई मेंबर हमारी भतीजी ऐड हुई है, तो खा रहे दोस्तों अभी सुबह सुबह आपका नेपाल की चाउमीन। गाइस ये है नेपाल की चाउमीन और साथ में रोटियां। ये है दोस्तों पिरो, दिस इज द मैगी गाइस जो नेपाल में मिलती है। पिरो तैयारी चाव चाव। ये है दोस्तों हॉट एंड स्पाइसी। बहुत मिर्च हो रही होगी ना जय? मोहरी नहीं? हाँ कान खड़े हो रहे हैं इतनी मिर्च हो रही है, बोला कान खड़े हो रहे। स्पाइसी है ना गाइस ये। अक्सर आपने देखा होगा कुत्ते और बिल्ली की लड़ाई, लेकिन यहाँ पे इतनी अच्छी दोस्ती है ना इनकी। साथ ही सोते हैं, साथ ही खाते हैं, साथ ही रहती है, साथ ही खाएंगे और साथ ही सोते हैं। हेलो। लेकिन भाभी जी ने एक गलत कर दिया, बिल्ली के गले में घंटी बांध दी। जब ये भागती है ना, चूहे तो भाग जाएंगे बाप जी, चूहे तो भाग जाने। ये जय लक्ष्मी नारायण दोस्तों, कैसे हो? आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे। प्रभु लक्ष्मी नारायण जी की कृपा आप सबके ऊपर बनी रहे। दोस्तों आप सबका स्वागत करता हूँ मैं अपने YouTube चैनल सोनू बिस्टू के ब्लॉग्स में। दोस्तों आसमान में बिल्कुल खतरनाक बिजली कड़क रही है और ये लोग ऐसे बैठे हुए हैं दोस्तों, कब बारिश आए और कब अंदर भागे, ऐसे बैठे हुए हैं। तो दोस्तों आज के ब्लॉग को देखने के लिए बने रहेगा, स्टे विद अस एंड कीप वाचिंग गाइस। दोस्तों आज वेदर देखिए दोस्तों, बिल्कुल काले बादल और बिल्कुल बिजली कड़क रही है और बर्फ पड़ने वाली। दोस्तों मुनस्यारी में तो मुझे लग रहा है बर्फ पड़ रही है और यहाँ भी बर्फ पड़ने वाली है दोस्तों, ऐसा लग रहा है। मौसम देखिए आप। और ये ऐसे बैठे, कुर्सी तोड़ दिया दोस्तों, दिखाऊं मैं आपको, पीछे से पूरा पचा दिया इन्होंने। और ये ऐसे बैठे, अंदर चलो ना, अंदर जाओ, यहाँ आग जलाओ, बाहर पे आग सेको। आप लोग तो ऐसा वेट कर रहे हैं जैसे अब बारिश आए तो कब बारिश आए, कब बारिश देखें, कब बर्फ देखें, कब बारिश देखें। हो रहे भाई। और ये दोस्तों देखिए चारों तरफ दोस्तों पहाड़, ये पहाड़, ये रहे पहाड़, ये पहाड़, ये पहाड़, ये पहाड़, ये पहाड़, ये पहाड़, ये पहाड़ और बीच में हमारा निवास स्थान। कैसी मम्मी गाय किया दादी ऐसा हो रहा है। जलेबी मंगाओ यार, जलेबी बनाओ ना, फिर आप ही खुद ही बनाओ घर में। ठंडे में मौसम देखो ना, मौसम बाप रे, बादल दिखे आसमान में। ये आसमान में कितना गड़गड़ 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 हो रहा है भाई। यहाँ तो बर्फ पड़ने लग गई है शायद, ऊपर ना यहाँ दिख रहा है, ऐसा लग रहा है जैसे बर्फ पड़ गई हो। गाइस जानवी ने अपनी स्कूटी ढक दी है भाई, और मेरी बाइक तो ऐसे रहेगी। ये गाइस मेरी पुरानी 2011 की बाइक है, ये नहीं स्कूटी। और हो गया आग सेको, रिम्पो आग सेको ना, ठंडा जय देखो तो। हेलो, नहीं हो रहा ठंडा आपको? ये जला दिया भैया, अब आग जला दिए है, अब सेक रहे हैं भैया आग। बारिश स्टार्ट हो चुकी है गाइस। और ये पपीते का पेड़ देख कितना लंबा है, बाप रे, छोटा सा बर्फ आने वाली भैया। बर्फ देखोगे फिर, हाँ जैसे बर्फ आती है बाहर आ जाना ठीक है जय, आ जाना जय, आग सेको ना यार। देखो ये यहाँ नहीं आएगी बर्फ, ऊपर आएगी। चलो भैया अब गरम गरम चाय बनाओ, गरम गरम चाय हो जाए। तो शाम का समय है और अभी हम लोग हेमंत भाई के साथ अभी निकले हैं व्हीकल पे, 4 व्हीलर पे भाई। ये है अभी बांसबगड़। देखिए झरना आता है यार हेमंत भाई इसमें ना, काफी बढ़िया झरना इसमें, ये आगे भी आता है, आप पीछे भी है, देखिए ये देखिए गाइस शाम का व्यू आ क्या गजब ही आ रहा है यार। जो कि आज GoPro से नहीं ले रहा हूँ मैं, फोन से ले रहा हूँ, पता नहीं कैसा आ रहा है, अच्छा लग रहा है इससे भी, अच्छा आ रहा है व्यू को, आप देख रहे हो। लुक भी अच्छा आ रहा है। ये नीचे गोरी नदी, और गोरी नदी के किनारे किनारे बनी हुई है भाई सड़क, ये गजब। ये देखिए उन्होंने जब से हम ना हर चीज पर कोई बात हुई वहाँ तुम्हारे गाँव आए, बीजू कहा था वो उसी रहेगी। मौसम खराब हो, सफर में निकले हैं हेमंत जी, कैसा अलग ही व्यू यार, अलग ही एंजॉय बाद देखो ना यार, सफर में निकले फिर और पहाड़ों का तो मौसम भी बहुत डेंजर, बहुत डेंजर।
ये पहाड़ों ये गाइस ये वाली जो जगह दिख रही है ना आपको, अभी स्लाइडिंग दिख रही होगी, बट इसमें था आर्किड वैली, पूरा तहस नहस कर दिया। ऊपर से स्लाइडिंग आई, ये देखिए पूरा स्लाइडिंग आके मैदान बना हुआ है यहाँ पे। और पार साइड ये घरूड़ी। दोस्तों खाना पीना खा पी के ये चल रही है अभी आग सिकाई, और सामने मूवी लगी है, कोई देखने वाला नहीं है, और यहाँ पे जो है आग सेकने में मस्त हैं दोस्तों। जय लक्ष्मीनारायण दोस्तों, कैसे हो? आशा करता हूँ कि आप सभी लोग ठीक होंगे। प्रभु लक्ष्मीनारायण जी की कृपा आप सब लोग पर बने रहे। तो दोस्तों अभी हम सीख रहे आग, और मम्मी अभी हमको सिखा रही है बजरंग बाण। गाइस घर आते ललिता ने ये अपनी पुरानी मशीन सेट कर ली यहाँ पे, और ये कल लाई है भैया अपने लिए सूट। ये शॉपिंग की थी कल आपने नेपाल से, ये लाई है दोस्तों। अब ये कटिंग कर रही है अपने लिए और बनाएगी सूट। नीचे का पैजामा कौन सा? वो ब्लैक मैंने बना दी। कपड़ा अच्छा है, हाँ, अच्छा है। इस टाइप का कपड़ा, मोटा कपड़ा अच्छा है, डिजाइन भी अच्छी लग रही। जब पढ़ दिया आपने। दोस्तों अभी आग भी सेक रहे हैं और हनुमान चालीसा भी सिखाया जा रहा है बच्चों को। ललिता जो है हनुमान चालीसा सिखा रही है बच्चों को। दोस्तों आज का दिन काफी व्यस्त रहा दोस्तों, क्योंकि आज दिन भर जो है दोस्तों बारिश थी आज। सो गाइस इन्हीं तस्वीरों के साथ आज के ब्लॉग को करने जा रहा हूं मैं यहीं पे क्लोज। आशा करता हूं कि आज का ब्लॉग आप सबको पसंद आएगा दोस्तों। यदि मेरे ब्लॉग्स मेरे वीडियोस आप लोगों को पसंद आ रहे तो प्लीज लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय बाय, टेक केयर, हैव अ स्वीट ड्रीम दोस्तों, बाय बाय।